अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये एक और फ़ोन हमारे पास रिपेयर के लिए आया है। Realme 2 फ़ोन है ये, क्योंकि ये फ़ोन चल रहा है, चलने में कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉब्लम इसमें ऑडियो की है। ये आप देख सकते हो, जैसे हम अनलॉक करेंगे तो इस पर रेडियो शोर जैसा आ रहा है। ये देखो, फिर शोर आ रहा है ऑडियो। इसमें दोनों में, स्पीकर में भी आ रहा है और रिसीवर में भी आ रहा है, सब जगह शोर ही शोर आ रहा है। अब हम चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है, हम आपको स्टेप बाय स्टेप आपको अपडेट करेंगे। यहाँ पे जो रिंगर पैड है, रिंगर पैड पे हम GR लेने की कोशिश कर रहे हैं। GR यहाँ से बिल्कुल सही आ रहा है, GR में कोई डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल सही आ रहा है। हम इसके बावजूद इसके आगे जाएंगे, यहाँ से कोई मसला नहीं है। अब तो जाएंगे ऊपर की तरफ, हम यहाँ जाएंगे अब बोर्ड में, क्योंकि इसमें रिंगर ऐसी और कोडिंग ऐसी लगी होती है, तो देखेंगे कि किसी में ख़राबी मत हो नहीं है, वोल्टेज मिस मत हो रही है या वाटर डैमेज मत है। फिर इधर बोलता है ये ऐसे ही चलते चलते बंद हो गया, लेकिन बाद में वाटर डैमेज होता है। हम चेक करेंगे, बताएंगे। अब हम बोर्ड निकालेंगे बाहर, पहले हम चेक करेंगे इसमें वाटर डैमेज तो नहीं है। यहाँ से शील्ड उतरा हुआ है, चेक करेंगे, हम आपको अपडेट करेंगे। इसकी ऑडियो ऐसे यहाँ CPU साइड में लगी है। पहले हम उसकी वोल्टेज, ज़्यादा से ज़्यादा वोल्टेज चेक करेंगे, क्योंकि वो ख़राब नहीं हो सकती, क्योंकि ऑडियो तो आ रहा है लेकिन इसके साथ वो जो रेडियो जैसा शोर आ रहा है ना, वो दिक्कत, जहाँ तक मेरी नॉलेज कह रही है, वो दिक्कत सिर्फ पावर से आ सकती है। इसकी पावर यहाँ पे लगी है, बिल्कुल इसके बगल में नीचे। एक बार हम शील्ड कट करेंगे, पहले हम इसका ग्लू कट करेंगे, क्योंकि पेस्टेड है, ब्लैक पेस्टेड थोड़ा मुश्किल जैसा काम होता है, इसमें थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो पैड क्लीन करेंगे हम। इसकी हम दूसरी नई IC लगाएंगे सीधा। ये वाली जो पुरानी है, रिबॉल नहीं करेंगे हम, बिल्कुल ही नहीं, हम बिल्कुल ही चेंज करेंगे। इसका नंबर है
8953 PM 8953, क्योंकि ये नोट 5 में भी लगती है। अब हम पावर ऐसी ही बिल्कुल फ्रेश लगाएंगे इसमें, और उसके बाद हम चेक करेंगे। ये हमने बोर्ड से उठाई दूसरी आईसी, अब हम इसमें लगाएंगे। ये ऐसी टेक्निक के तरीके से लगानी है, क्योंकि नीचे से इसका सीपीयू है। अगर सीपीयू लीक हो गया तो समझो काम बढ़ गया। जल्दबाजी का काम कभी मत किया करो। ये लग गई ऐसी। अब हम चेक करेंगे इसको बोर्ड लगा के, मदरबोर्ड लगाएंगे हम फ्रेम में, चेक करेंगे ऑडियो कैसे बन रहा है। तो बोर्ड हम इसमें लगाएंगे। ऑन करके, हाँ ऑन हो गया। टू 58080 इसका कोड है। अब हम रिंग टून निकालेंगे। ये रहा साउंड, ये जाएंगे हम। ये देखिए, जो अभी शोर आ रहा था, रेडियो का शोर, बीबीसी का शोर, वो ख़त्म हो गया। यहाँ से बैक हम रिंग टून चेक करेंगे। हाँ कर दो।